राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो देख सकते हो मैं इसको छोड़ने आया हूँ, ये गांव जा रहा है। और पवन एक्सप्रेस देख सकते हो, और चालू रबे का गर्दी देख सकते हो कितना है, पूरा लाइन से लगा हुआ है। अब पीछे भी देख सकते हो आप, कितना लंबा लाइन है। मेरे को लग रहा है सीट मिल जाएगा, क्योंकि हम लोग बीच में खड़े हैं। 8 बजे से लाइन लगाए हैं और बहुत खुश है दोस्त, गाँव जा रहे हैं। कुछ बोलना चाहते हो? नहीं। तो राधे राधे दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय। राधे राधे।